am Shubhadeep Mishra. Today I'll start with the topic Introduction to Macroeconomics. Now before I start with the topic macroeconomics, let us first understand what is economics, right? So let us understand what is economics. It is a branch of science which studies human behavior as a relationship between scarce means and wants which have alternative uses. So this is the basic definition of economics which we usually study in standard 11 and 12. So यहाँ हमको समझना है कि economics होता क्या है. So economics के अलग अलग economists ने अलग अलग definitions दिया, जिसमें से सबसे common definitions है जो L. Robbins, L. Robbins का दिया हुआ ये definitions है, जिसको कि हम लोग scarcity definition भी कहते हैं. Scarcity definition भी कहते हैं. Now ये है क्या, what he is trying to say. He is saying that economics is a branch of science which studies human behavior. What it studies? It studies human behavior as a relationship between scarce means, as a relationship between scarce means and wants which have alternative uses. So basically इस definition से तीन चीजें निकल के आती हैं. The first is scarce means. This is the first thing. Now what is scarce means? Scarce means means limited resources. Scarce means का मतलब क्या होता है? Limited resources. Scarce means limited, means means resources. Now what Robinson is saying? Robbins is saying कि जो भी resources है हमारे आस पास में या जो भी हमारे पास available है, it is limited in nature. It can't be unlimited. Now what is limited and what is unlimited? Limited in the sense those resources which are countable. वो resources जिसको कि हम लोग count कर सकते हैं उसको हम लोग limited कहेंगे, simple भाषा में. और unlimited जो uncountable है, जिसकी measurement हम नहीं कर सकते, जो हमारे पास अवेलेबल है एवरीवेयर, लाइक सोलर एनर्जी, इट इज अनकाउंटेबल, सो इट इज अनलिमिटेड इन नेचर. बट बहुत सारे ऐसे रिसोर्सेस हैं या मेजॉरिटी ऑफ द जो भी रिसोर्सेस है वो हमारे पास लिमिटेड है, राइट? एंड जो भी रिसोर्सेस है उसके ऑल्टरनेटिव यूजेस भी हैं. सेकेंड इज ऑल्टरनेटिव यूजेस. ऑल्टरनेटिव यूजेस का मतलब होता है मल्टीपल यूजेस. यहां हम लोग क्या लेंगे? मल्टीपल यूजेस. ऑल्टरनेटिव यूजेस मीन्स मल्टीपल रिसोर्स यूजेस. यहां पे जो भी रिसोर्सेस हमारे पास अवेलेबल है, एक तो वो लिमिटेड इन नेचर है, दिस इज द फर्स्ट थिंग. सेकेंडली उस रिसोर्सेस का मल्टीपल यूजेस है. For example, if I have a water. Now water it is limited in nature. Now अगर मेरे पास 1000 liter पानी है, let us take an example. मेरे पास अगर 1000 liter पानी है, so that amount of water, that quantity of water, I will utilize for drinking, I will utilize it for bathing, I will utilize it for washing clothes, utensils. So that quantity of water has multiple uses. उसका मतलब ये नहीं है कि मेरे पास अगर 1000 लीटर पानी है तो उस पानी को हम सिर्फ पीने में या कपड़े धोने में यूज करेंगे. नहीं, मेरे पास जो भी रिसोर्सेस अवेलेबल है उसको अलग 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 जगह यूज किया जाता है.
अगर मेरे पास पैसा है, इफ आई हैव 20,000 विद मी, दैट मींस आई यूज दैट 20,000 फॉर डिफरेंट पर्पसेस, नॉट फॉर अ सिंगल थिंग, राइट? एंड द थर्ड इज अनलिमिटेड वॉन्ट्स. अनलिमिटेड वॉन्ट्स यहां से निकल के आता है, दैट इज एंड्स. एंड्स का मतलब होता है अनलिमिटेड वॉन्ट्स. Ends means unlimited wants. Now, human, as a human, hamara jo wants hai, wo unlimited hota hai. Let us take example. For example, if someone or my father gifted me a cell phone of 10,000 rupees after using for a year or using for 6 months, now I'll ask my parents for 20,000 mobile. ऐसा नहीं कि हम 10,000 का भी सेल फोन यूज कर रहे हैं तो आगे भी हम 10,000 का लेंगे, नहीं, आगे हमको 20,000 चाहिए. जब हम 20,000 का सेल फोन लेंगे तो हमको 40,000 का चाहिए. जब 40,000 का सेल फोन मिल गया देन मुझे 15,000 का सेल फोन चाहिए. सो इट कीप्स ऑन इंक्रीजिंग. सो देयरफॉर जो ह्यूमन वॉन्ट्स होता है वो अनलिमिटेड इन नेचर. ह्यूमन वॉन्ट्स जो है वो अनलिमिटेड इन नेचर. सो दिस इज व्हाट रॉबिन्सन इज ट्राइंग टू से, कि जो ह्यूमन बिहेवियर है, ह्यूमन बिहेवियर कहता है कि हमारा जो वॉन्ट्स है वो अनलिमिटेड है. अब उसी अनलिमिटेड वॉन्ट्स में हमारे पास रिसोर्सेस तो लिमिटेड है. अब उस रिसोर्सेस को हमको इस तरीके से यूटिलाइज करना है जिससे कि हम अपने नीड्स को पहले फुलफिल करें. हम लोग पहले किसको फुलफिल करेंगे? नीड्स को, जो बेसिक नीड्स है उसको पहले फुलफिल करना है. Once that needs are being fulfilled, after that हम लोग अपने wants की ओर जाएंगे. After needs हम लोग फिर अपने wants को satisfy करेंगे. लेकिन अपने resources को इस तरीके से utilize करना है जिससे कि सारे जरूरत की चीजों को हम fulfill कर सकें. This is what the definition is talking about. क्योंकि समय के साथ साथ इकोनॉमिक्स के डेफिनेशन में काफी चेंजेस आया, राइट? आज का डेट में इकोनॉमिक्स का मतलब सबसे पहला चीज हम लोग समझते हैं स्केयरसिटी. क्योंकि इकोनॉमिक्स का बात तभी उठता है जब स्केयरसिटी की बात होती है कि कहां रिसोर्सेस की कमी है, कहां पैसे की कमी है, कहां जॉब की कमी है, कहां गरीबी ज्यादा है. तो जहां लिमिटेशन है वहां इकोनॉमिक्स है. तो ये लिमिटेशन, ये स्केयरसिटी से ही आज का इकोनॉमिक्स इवॉल्व हो रहा है. सो दैट इज व्हाई इन स्टैंडर्ड 11th and 12th स्केयरसिटी डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है. बहुत सारे और भी डेफिनेशन है, लाइक वेलफेयर डेफिनेशन है, ग्रोथ है, वो बहुत सारे डेफिनेशन है स्टूडेंट्स जो आप उसको गो थ्रू कर सकते हैं. नॉर्मली आज का डेट में मेजॉरिटी ऑफ द स्कूल्स में भी यही डेफिनेशन को फॉलो किया जा रहा है. तो यहां तो हम लोग समझ गए दैट व्हाट इज इकोनॉमिक्स. नाउ नेक्स्ट इज इकोनॉमिक्स के दो ब्रांचेस होते हैं. है तो बहुत सारे सब्जेक्ट्स लेकिन इसके दो मेजर पिलर्स होते हैं इकोनॉमिक्स. इकोनॉमिक्स के दो मेजर पिलर्स होते हैं. क्या क्या होता है लेट अस अंडरस्टैंड. Now let us start. इसके दो major pillars हैं. First one is microeconomics, second one is macroeconomics. These are the two pillars of economics. Macroeconomics जो है वो काफी पुराना concept है. ये काफी पुराने समय से चला रहा है. लेकिन जो ये microeconomics है ये कहीं ना कहीं newer concept है as compared to macroeconomics. Macroeconomics हम लोग classical theory के हिसाब से उस समय से पढ़ते आ रहे हैं. लेकिन माइक्रो इकोनॉमिक्स पिछले 70-80 सालों में बहुत ज्यादा इवॉल्व हुआ. इसका बहुत सारा रीजन है दैट आज के डेट
में जिस हिसाब से इकोनॉमी ग्रो कर रहे हैं, जिस हिसाब से बिजनेसेस आगे बढ़ रहे हैं, लोग कैलकुलेशंस के ऊपर ज्यादा फोकस्ड हैं। लोग इंडिविजुअल लोगों पे, इंडिविजुअल कस्टमर्स में, इंडिविजुअल कंज्यूमर्स में ज्यादा फोकस कर रहे हैं, राइट? सो नाउ लेट अस अंडरस्टैंड व्हाट इज माइक्रो इकोनॉमिक्स एंड व्हाट इज मैक्रो इकोनॉमिक्स। माइक्रो इकोनॉमिक्स जो कि अभी स्टैंडर्ड 11th में पढ़ाया जा रहा है सीबीएसई स्कूल्स में, एंड मैक्रो इकोनॉमिक्स इज स्टिल इन स्टैंडर्ड 12th। सो लेट अस अंडरस्टैंड व्हाट इज माइक्रो इकोनॉमिक्स। सो माइक्रो इकोनॉमिक्स इज अ ब्रांच ऑफ इकोनॉमिक्स, इट्स अ ब्रांच ऑफ इकोनॉमिक्स विच स्टडीज इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स, विच स्टडीज इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स एंड इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट्स एट एन इंडिविजुअल लेवल। ठीक है, सो माइक्रो इकोनॉमिक्स इज अ ब्रांच ऑफ इकोनॉमिक्स विच स्टडीज इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स। वो किसको स्टडी करता है? इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स एंड इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट्स एट एन इंडिविजुअल लेवल। This is what microeconomics is all about. What is macroeconomics? Let me first explain you what is macroeconomics. Then you will be able to differentiate ki micro and macro mein difference kya hai. Macroeconomics, it is branch of economics which deals with economic problems and economic concepts at an aggregate level. Now, what is macroeconomics? Macroeconomics is a branch of economics which studies economic problems and economic concepts at an aggregate level. देखिए, जो microeconomics है वो भी economics का part है, जो macro है वो भी economics का part है, इसीलिए हम लोग इसको दो branches of economics कहते हैं। Now what's the difference? The difference is microeconomics studies any economic problem, any economic concepts at an individual level. एक कंज्यूमर का इस मार्कर का डिमांड कितना है, दैट कम्स अंडर द माइक्रो इकोनॉमिक्स। इस मार्कर का डिमांड कितना है, इफ आई टॉक अबाउट की डिमांड की बात करते हैं, तो इस मार्कर का डिमांड कितना है, तब इसको हम किस में स्टडी करेंगे? माइक्रो इकोनॉमिक्स में। लेकिन हम कहेंगे कि मार्केट्स में बहुत सारे मार्कर्स हैं, मार्केट्स में बहुत सारे अलग अलग कंपनीज के मार्कर हैं, सारे मार्कर्स का डिमांड कितना है, तो उसको हम लोग स्टडी करेंगे मैक्रो इकोनॉमिक्स, राइट? वन मोर एग्जांपल आई एम गिविंग यू। मैंने कहा कि अगर माइक्रो इकोनॉमिक्स में स्टडी करेंगे कि एक इंडिविजुअल कंज्यूमर, उसका नीड क्या है, उसका चॉइस क्या है, वो किस तरीके का गुड्स पसंद करता है, वो किस तरीके का फूड हैबिट्स उसका है, उसको अगर कंपनी स्टडी कर रही है, देन इट कम्स अंडर द पार्ट ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स। लेकिन अगर हम कहेंगे कि पूरे शहर में एक फूड हैबिट क्या है लोगों का, लाइक साउथ इंडिया में फूड हैबिट्स अलग हैं, नॉर्थ इंडिया में अलग हैं, ईस्ट इंडिया में अलग हैं, तो जब हम कहते हैं कि ईस्ट इंडिया, साउथ इंडिया, नॉर्थ इंडिया, उस एरिया वाइज हम जब फूड हैबिट्स को स्टडी कर रहे हैं या टेस्ट एंड प्रेफरेंस को स्टडी कर रहे हैं, देन इट कम्स अंडर द पार्ट ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स। सो दिस इज हाउ वी डिफरेंशिएट between microeconomics and macroeconomics. Microeconomics में individual इंसान का हम लोग income को study कर सकते हैं, एक individual का। लेकिन जब हम macro की बात करते हैं, तो macro में हम एक शहर, एक town हो, या एक state हो, या एक nation हो, उसका income की बात करते हैं, like GDP, national income, ये हम लोग study करते हैं macroeconomics. So therefore जो macro का concept है, वो बहुत पुराना concept है।
पिछले 800 हजारों सालों से हम लोग मैक्रो का कॉन्सेप्ट चले आए, लेकिन माइक्रो का जो कॉन्सेप्ट है पिछले 80-100 सालों में ये डेवलप हुआ है। इसका जो कॉन्सेप्ट है ये 80-100 सालों में डेवलप हुआ है ये कॉन्सेप्ट, राइट। सो ये कंपैरेटिवली न्यूअर है एज कंपेयर टू मैक्रो इकोनॉमिक्स थ्योरी, ठीक है। क्यों? जैसे कि मैंने बताया कि आज का डेट में जितने भी इंडस्ट्रीज है, कंपनीज है, वो इंडिविजुअल लेवल पे कस्टमर्स को स्टडी कर रहे हैं, उसी अकॉर्डिंगली प्रोडक्ट्स को डिजाइन किया जा रहा है, क्योंकि कंपटीशन आ चुका है, ग्लोबलाइजेशन है, प्राइवेटाइजेशन है, हजारों कंपनीज मार्केट में कॉम्पीट कर रहे हैं, सो दे आर ट्राइंग टू फोकस ऑन ईच एंड एवरी कस्टमर। अब उसको फोकस करने के लिए माइक्रो इकोनॉमिक्स का रोल बहुत ज्यादा बढ़ चुका है ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। इन द पास्ट, स्पेशली इन द पास्ट 50 years, 5 decades, माइक्रो का डिमांड आज का डेट में बहुत, इसी वह एक रीजन है, वन ऑफ द रीजन है जिसकी वजह से माइक्रो का डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। नाउ अब ये जो माइक्रो इकोनॉमिक्स है और ये जो मैक्रो इकोनॉमिक्स है, ये माइक्रो एंड मैक्रो, ये दोनों का टर्म्स को किसने दिया था, ये हमको समझना है कि ये टर्म किसने, मतलब ये नेमिंग किसने किया था। उनका नाम था बेसिकली रैगनार फ्रिश, FRISCH. रैगनार फ्रिश वॉज द पर्सन हु कॉइंड द टर्म माइक्रो इकोनॉमिक्स एंड मैक्रो इकोनॉमिक्स। रैगनार फ्रिश वॉज द पर्सन हु टर्म द कॉइंड माइक्रो एंड मैक्रो। नाउ माइक्रो कम्स फ्रॉम अ वर्ड, माइक्रो कम्स फ्रॉम अ वर्ड माइक्रोस, माइक्रोस, माइक्रोस का मतलब है स्मॉल क्वांटिटी, एट अ स्मॉल लेवल। वहीं पे मैक्रो कम्स फ्रॉम द वर्ड मैक्रोस, मींस लार्जर नंबर और इन ह्यूज क्वांटिटी, और यू कैन से इन अ लार्जर नंबर, राइट। तो ये दोनों वहां से आया वर्ड्स, और माइक्रो से ही मैक्रो का कॉन्सेप्ट बना, जिसको कि रैगनार फ्रिश ने दिया था, और मैक्रो से मैक्रो का कॉन्सेप्ट आया है। ये दोनों फ्रेंच वर्ड्स हैं, वहां से ये दोनों कॉन्सेप्ट्स को लाया गया है और डेवलप किया गया है। तो ये आपको याद रखना है, क्योंकि बहुत बार मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में पूछा भी जाता है हु कॉइंड द नेम माइक्रो एंड मैक्रो इकोनॉमिक्स, ये सीबीएसई में आ भी चुका है पहले भी एग्जामिनेशन में, सो ये आपको ध्यान रखना है। तो रैगनार फ्रिश वॉज द पर्सन हु टर्म द कॉइंड माइक्रो एंड मैक्रो इकोनॉमिक्स। सो इस पर्टिकुलर टॉपिक में हम लोगों ने पढ़ा व्हाट इज इकोनॉमिक्स, किसने डेफिनेशन दिया था इकोनॉमिक्स का, दो पार्ट, माइक्रो इकोनॉमिक्स एंड मैक्रो इकोनॉमिक्स, व्हाट इज माइक्रो, व्हाट इज मैक्रो इकोनॉमिक्स, उसके बीच में डिफरेंसेस क्या है, माइक्रो वर्ड कहां से आया, मैक्रो वर्ड कहां से आया, किसने ये नाम दिया, ये सारे टॉपिक्स को हम लोगों ने आज डिस्कस किया है। अब हमारे नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे अबाउट सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम, जिसको कि आपको लिंक में मिल जाएगा। So I request my student to like, share and subscribe my YouTube channel for more and more interesting videos. Thank you students. Thank you everyone.